अभी मेरे भाई प्रोजेक्ट बनाते हैं इंजन से रिलेटेड, मैकेनिकल से रिलेटेड, चाहे वो 2 स्ट्रोक इंजन हो, 4 स्ट्रोक इंजन हो। क्योंकि इंजन आपके स्प्रे मशीन में इस्तेमाल किए जाते हैं, घास काटनी मशीन में इस्तेमाल किए जाते हैं, मल्टीपल पर्पज़ के लिए यूज़ किए जाते हैं। तो उनके कुछ स्पेयर पार्ट बहुत लोगों को प्रोवाइड नहीं हो पाते, तो उसके लिए अगर आपको चाहिए स्मॉल कार्बोरेटर, कुछ ऐसा मैं आपको दिखा देता हूँ। स्मॉल कार्बोरेटर तो आप ऑर्डर डाल सकते हो। ज़्यादातर सारी एसेसरीज़ हमारे पास मिल जाएंगी, चाहे वो पंप हो या फिर इंजन का क्रैंक एंड पिस्टन, सब कुछ मिल जाएगा। या आपको किसी प्रोजेक्ट में ज़रूरत पड़ रही है कार्बोरेटर वगैरह की, कोई भी है तो वो मिल जाएगा। स्मॉल जैसे फ़िल्टर्स वगैरह हैं, ये आप देख सकते हो। ये फ़िल्टर्स हैं, गेज हैं एंड ये मोटर्स हैं, डीसी मोटर्स, एंड इनके स्टार्टिंग हैंडल्स and some 12-volt batteries. If you need this, then you can contact and comment below for order. Thank you.